अस्सलामुअलैकुम। तो आज हम आपको सिखाएंगे तंदूरी चिकन की रेसिपी। तो सबसे पहले हमने डाल देना है कट चिकन के ऊपर, इस तरह जैसे आपको नज़र आ रहा है। एंड देन हमने डाल दिया इसमें 2 टेबलस्पून ऑफ योगर्ट। कोई सा भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं, हमने जो हम यूज़ करते हैं बस वही करा है। एंड देन 1 टेबलस्पून ऑफ गार्लिक जिंजर पेस्ट, और उसके ऊपर लेमन जूस थोड़ा सा डाल दिया है। एंड हमने इसके ऊपर लाल डेगी मिर्च डाल दिया है फॉर सम कलर। एंड ऑल्सो हमने इसमें तंदूरी मसाला डाल दिया है। एंड 1 टीस्पून ऑफ चिली फ्लेक्स, 1 टीस्पून ऑफ ट्यूमेरिक, 1 टीस्पून ऑफ रेड चिली पाउडर एंड 1 टीस्पून ऑफ सॉल्ट। ये चिकन वैसे ही बनती है जो लास्ट वीडियो में हमने बीफ पोटी नहीं बनाई थी, ये उस तरह ही बनती, बस थोड़ा सा इसका डिफरेंट है तरीका। फिर हमने सब कुछ मिक्स करके हमने ट्रे के ऊपर फॉइल लगा देनी है, तो फिर जब चिकन पानी छोड़ेगी वो फॉइल के ऊपर जाएंगे, नॉट योर ट्रे। सो यार फिर हमने चिकन को इस तरह रख देना है ट्रे के ऊपर। एंड ओवन में हम डालेंगे 35 to 40 मिनट्स के लिए, और ये बन जाएगी हमारी चिकन। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो सब्सक्राइब करें, कमेंट करें कैसी लगी आपको वीडियो, और फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।